स्वागत है दोस्तों आपका अनीस हेल्थ यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम एसिटस डीएक्स सिरप के बारे में सारी जानकारी लेने वाले। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के बटन को ज़रूर दबा दें। एसिटस डीएक्स सिरप यह है तो शेड्यूल एच ड्रग है, इसलिए आपको जब भी इसका इस्तेमाल करना है तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस्तेमाल करना है। आइए इसकी यूजेस, साइड इफ़ेक्ट सारी जानकारी देख लेते हैं। दोस्तों एसिटस डीएक्स सिरप यह 60 ml के पैक में मार्केट में अवेलेबल है। 60 ml पैक की प्राइस की बात करें तो 50 रुपये इसकी प्राइस है और ये अस्टेविस कंपनी का ब्रांड है। आइए इसकी यूजेस देखेंगे। यूजेस की अगर हम बात करें तो इसका इस्तेमाल खांसी के बॉटल के तौर पर किया जाता है, यानी कि खांसी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ ड्राई कफ या बलगम वाली खांसी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और खांसी के कारण नींद नहीं आ रही हो तो उस कंडीशन में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसके इस्तेमाल के बाद आपको नींद भी आने लग जाती है। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इससे नौशिया, वोमिटिंग, डिस्पेप्सिया, डिजीनेस, पेट में गड़बड़ी जैसी शिकायत हो सकती है, और ज़्यादा इस्तेमाल के बाद आपको इससे नींद आ सकती है या नशा चढ़ सकता है। इसलिए आप इसका जब भी इस्तेमाल करें तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। इसके डोज की अगर हम बात करें तो अडल्ट पर्सन में इसको 5 ml दिन में से 2 बार दे सकते हैं, और छोटे बच्चों में देना है तो 2.5 ml। या दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू एसिटस डीएक्स सिरप के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ।